सर अभी हमारे पास में रोहन जी हैं, ये आए हुए हैं उन्नाव से और इन्होंने यूट्यूब पे हमारा वीडियो देखा था, उसको देख करके आए हुए हैं और इनको बैक पेन की शिकायत हो रही है। अभी हमने इनका असेसमेंट नहीं किया, असेसमेंट करेंगे उसके बाद में फिर ट्रीटमेंट करेंगे। एक स्पेशल ट्रीटमेंट ले आए हैं, काफ़ी दूर से हैं इसलिए डेली आ नहीं सकते, सिंगल डे हमारे पास में है और इनका ट्रीटमेंट हमें करना है। क्या क्या तकलीफ हो गई थी वो बताएंगे सर अपना? अगर एक दिन बैठने में सर बैक पेन होने लगा अचानक से, तब से सर हो ही रहा सर। पेन किलर लेते हैं, बाकी सही नहीं हो रहा है वो। अच्छा ठीक है, काफी टाइम हो गया। काफ़ी टाइम हो गया, ठीक है। पैरों में झुंझुनाहट सुनपन कुछ ऐसा लगता है? सर साइड में पेन होता है खाली। कोई एक्सरे एमआरआई कुछ कराया आपने? जी अभी नहीं। ठीक है, अभी एक्सरे एमआरआई इन्होंने नहीं किया है, हम एक असेसमेंट करेंगे इनका। आफ्टर द असेसमेंट वी विल डू द ट्रीटमेंट और ट्रीटमेंट के बाद में इनका हम फीडबैक लेंगे कि इनको कैसा लगा हुआ। सर वो स्पॉन्डिलिटिस है। अच्छा, तो सर एक्चुअली भी 27 करा। एक्चुअली भी 27 पॉजिटिव था, तो वो एएस होता है, एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस बोलते हैं उसको, बंबू स्पाइन हो जाता है उसमें। ठीक है, वी विल डू द असेसमेंट एंड अकॉर्डिंग टू असेसमेंट वी विल प्लान द ट्रीटमेंट फॉर हिम। ऐसे करने में कोई पेन आता है? सर यहाँ इधर पेन आ रहा है। फ्लेक्शन में आगे झुकिएगा विदाउट बेंडिंग द नी। फ्लेक्शन विद ओवर प्रेशर देयर इज पेन, इट मीन्स दैट देयर इज पेरीआर्टिकुलर टाइटनेस। बैक जाइएगा, एक्सटेंशन विद ओवर प्रेशर, ऐसे में कोई पेन? सर यहीं पे हो रहा है। इनकी भी बैक पूरी स्टिफ हो रखी है, थोड़ा सा उठा सकते हैं इसको ऊपर। अभी हम देख रहे हैं तो स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है, पैरास्पाइनल मसल्स पूरी टाइट हो रखी हैं। ठीक है, इनका हम मैनेजमेंट करेंगे। लेट जाइए इधर सर, इधर पैर। हम सर का फीडबैक रिकॉर्ड करेंगे और अभी इनका जो मैं देख रहा हूँ उसमें इनका बम्बू स्पाइन हो रहा है, स्पाइन की स्केटिंग हो रखी है अभी और इनको सेशंस की ज़रूरत पड़ेगी। इनको हमने अपॉइंटमेंट दिया है, ये नेक्स्ट ट्यूसडे को आएंगे और अभी हमने सिंगल विजिट इनका कायरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट और कपिंग थेरेपी करी है। हम कोई मेडिसिन यूज़ नहीं करते, नॉन स्टेरॉइडल, नॉन मेडिसिनल एंड नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट करते हैं। अभी आपको हम फीडबैक जानना चाहते हैं सर कि आपको अभी हमारे यहाँ आए कैसा आपको लगा, ट्रीटमेंट के बाद कैसा महसूस कर रहे हैं, थोड़ा बताइए। सर पहले से काफी अच्छा है, मतलब झुकने में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रही है। जी जी, बस हमने कोई मेडिसिन वगैरह यूज़ करी? बिना मेडिसिन के काम किया और ये सिंगल विजिट एक दिन का ट्रीटमेंट का है। तो आपको ये जो नई टेक्निक्स हम यूज़ कर रहे हैं इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? ये काफी अच्छा है सर, इफेक्टिव है सर। इफेक्टिव है। और जो बाकी लोग हैं उनके लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे, जो लोग बहुत परेशान हैं, मेडिसिन ले रहे हैं और सर्जरी की तरफ जा रहे हैं, आप एज ए पेशेंट उन लोगों को क्या एडवाइस देंगे? सर वो यहाँ पे आए, एक बार दिखाएं जरूर, अपना ट्रीटमेंट लें, मतलब हो सकता है कि काफी ज्यादा रिलीफ मिल जाए। ठीक है, आपको ओवरऑल 100 में से कितना परसेंट आज बेटर लग रहा है? 75% इनको बेटर लग रहा है। हमने कोई मेडिसिन नहीं यूज़ करी, कोई स्टेरॉइड नहीं यूज़ किया। आपकी एक परमिशन चाहिए, क्या है वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं सर? चलिए, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच।